अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद है सब दोस्त खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों मैं हूं मोहम्मद नसीर और आप देख रहे हैं नसीर टेक्निकल ऑलराउंडर। तो दोस्तों आज हमारे पास एक एलसीडी आई है। उसका मसला ये है कि उसकी जो चैनल वगैरह सिग्नल वगैरह जो तस्वीर वगैरह सब कुछ बेहतरीन चल रही है, लेकिन उसका क्या मसला है जी, आवाज़ नहीं आ रही। तो मैंने इसको 100 बार आवाज़ किया हुआ है लेकिन फिर भी ज़रा भी आवाज़ नहीं आ रही। तो दोस्तों इसका आज हम मसला से हल करेंगे और मैं आपको इसका एक ख़ास तरीका बताऊंगा जिस तरीके से आपने इसको हल करना है और बड़ी आसानी के साथ, जिससे आपका ख़र्चा भी कम होगा और आपको ज़्यादा मेहनत की भी ज़रूरत नहीं है। तो दोस्तों अब मैं इसको खोल लेता हूँ, उसके बाद हम इसका जो आवाज़ वाला मसला है ना वो हल करते हैं। तो मैं इसको अभी खोलता हूँ। तो दोस्तों मैंने इसकी स्क्रीन वगैरह जो है ना पैनल उतार दिया है। तो आप जब भी आपको आवाज़ का मसला है, चाहे टीवी हो, एलसीडी हो, कुछ भी हो, आपने सबसे पहले जो पहला स्टेप होता है आवाज़ के मामले में, आपने इसके स्पीकर चेक करने होते हैं, ठीक है ना। तो स्पीकर चेक करने का फार्मूला ये होता है कि आपने इसका जो जैक उतार देना पीछे से, और आपने इस स्पीकर जो होते हैं ना इनको आपने जो मीटर है उसको कंटिन्यूटी की रेंज पर रख कर आपने इसको चेक करना है कि स्पीकर हमारे ठीक हैं या ख़राब हैं। तो दोस्तों अगर सुई आगे जा रही है तो इसका मतलब है हमारे स्पीकर ठीक हैं। तो ये स्पीकर भी हम चेक कर लेते हैं, तो ये स्पीकर भी ठीक है। तो दोस्तों उसके बाद अगला जो स्टेप होता है वो होता है जी वोल्टेज का। जो हमारा आईसी है, ये जो यूनिवर्सल कार्ड हमारा लगा हुआ है, इसके ऊपर जो ये आईसी लगा हुआ है ये साउंड वाला, दोस्तों आपने इसकी जो ये अंदर वाली साइड में इस तरफ से यहाँ पर दूसरी या तीसरी नंबर पर चेक करना है, यहाँ पर 12-13 वोल्ट आ रहे हैं या नहीं आ रहे। दोस्तों अगर वोल्टेज नहीं आ रही तो इसका मतलब है कि पीछे कोई ना कोई प्रिंट वगैरह टूटा हुआ है, कोई रेजिस्टेंस वगैरह या कैपेसिटर वगैरह किसी भी चीज़ में मसला है जिसकी वजह से जो हमारे आईसी पर वोल्टेज नहीं आ रहा है। तो अगर यहाँ पे वोल्टेज आ रहे हैं तो इसका मतलब है कि वोल्टेज तो मुकम्मल आ रहे हैं लेकिन हमारा आईसी ख़राब है। तो दोस्तों अगर ख़राब आईसी ये होगा तो मैं आपको एक तरीका बताऊंगा। आपने आईसी को नहीं उतारना, आपने वो तरीका इख्तियार करना है, इसका आवाज़ फौरी आ जाएगा। तो मैं अभी इसके वोल्टेज चेक करता हूँ। तो दोस्तों इसके वोल्टेज चेक करने हैं, मीटर को जो ना डीसी 20 वोल्ट पर आपने कर देना और इसकी 3 नंबर पिन पर चेक करना है कि वोल्टेज आ रहे हैं या नहीं आ रहे। तो दोस्तों इसके वोल्टेज भी आ रहे हैं, ठीक है, 11.54। इसका मतलब है कि जो हमारा मसला है ना वो आईसी में ही आ रहा है। तो दोस्तों आईसी जो है ना, ये आईसी या तो आपके पास इस तरह का सेम कार्ड है तो आप चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन उससे भी एक आसान तरीका मेरे पास है, मैं आपको बताता हूँ। आप उस तरीके से इसको जो है ना सेट करना है तो आप बड़े ही आसानी से इसको सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह की आपको एक छोटी किट मिल जाएगी। तो ये जो तारें लगी हुई ना, ये तारें मैंने खुद लगा ली हैं, ठीक है ना। आपको सिर्फ ये किट मिलेगी, ये छोटी सी, ठीक है ना, बाज़ार से मिलेगी, सस्ती मिल जाती है। इसे 5 वोल्ट ऑडियो किट कहते हैं। तो इस तरह दोस्तों आपने इसके जो पॉइंट एक दफ़ा समझ लेना, फिर कनेक्शन करके मैं आपको दिखाऊंगा, ठीक है। तो इसके जो है एक साइड में 2-2 पॉइंट होते हैं दोस्तों, ये होते हैं स्पीकर के, ठीक है। ये दोनों स्पीकर है ना, ये दोनों तारें जो है ना एक स्पीकर की हैं और ये दूसरी तार ये दूसरे स्पीकर के, ठीक है ना। एक साइड में दोनों स्पीकर हैं। ये एक साइड में 2 वाला जैक है, ये 2 तारें लगी हुई हैं और एक साइड में 3 है। ये जो 2 है ना, ये इसकी 5 वोल्ट नेगेटिव और पॉजिटिव है, ठीक है ना। यहाँ से आपने इसको 5 वोल्ट देने हैं और ये लगा हुआ है 3 तारें लगी हुई है। यहाँ पर आपने दोस्तों इसको ऑडियो देनी है, ठीक है ना। ये जो साइड वाली 2 पॉइंट है ना, ठीक है ना, ये साइड वाले 2 ये इसके ऑडियो के होते हैं और ये दरमियान वाला इसका ग्राउंड होता है। तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले हम इसके जो तारें हैं ना इसके स्पीकरों के कनेक्शन करेंगे, ठीक है। अब ये जो पहले वाला जैक है ना वो हमने पहले उधर से उतार दिया था, अब इधर से भी उतार देना। सबसे पहले आपने एक स्पीकर के कनेक्शन कर देने हैं। मैं अभी इसके कनेक्शन कर देता हूँ ताकि जब आपका वक्त बच जाए। तो इस तरह दोस्तों एक से एक जो साइड स्पीकर वाले ना उसके कनेक्शन कर दिए। अब दूसरी साइड वाला जो स्पीकर है ना उसके कनेक्शन हम करेंगे, ठीक है। आपने गौर से देखते जाना और वीडियो के एंड तक देखना ताकि आपको इसकी मुकम्मल समझ लग सके। आपने कनेक्शन ये एलसीडी चाहे 19 वाली हो, 17 वाली हो, जो भी हो जिसमें यूनिवर्सल कार्ड लगा हो, आप इस तरीके से आराम से जो है ना इसके कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों अभी स्पीकर जो दोनों स्पीकर हैं उनके कनेक्शन हो चुके हैं, ठीक है ना।
ये जो एक साइड वाले, ठीक है। अब इसको देने हैं 5 वोल्ट, ठीक है। 5 वोल्ट आप मुख्तलिफ जगह से दे सकते हैं। ये जो ये जैक लगा हुआ है इस यूनिवर्सल कार्ड के अंदर, एक साइड में 3 पिनें होती है, एक साइड में 2 लगी होती है, ठीक है ना। जो 3 वाली साइड होती है ना, उधर 5 वोल्ट आ रहे होते हैं, आप उधर से भी 5 वोल्ट दे सकते हैं। और ये जो USB होती है, यहाँ पर भी 5 वोल्ट आ रहे होते हैं, यहाँ से भी आप इसको 5 वोल्ट दे सकते हैं। तो दोस्तों ये जो किट है ना, इसके जो अंदर वाला ये जो तार है ना, दोनों पॉइंट में से ये अंदर वाली तार है जमा वाली, ये इसके 5 वोल्ट पॉजिटिव हैं, ठीक है ना। आपने यहाँ पर 5 वोल्ट इसको दे देने हैं, ठीक है। और इसके बाद आपने इसकी जो ग्राउंड वगैरह ना, वो किसी भी जगह पे लगा सकते हैं। मैं अभी इसकी जो USB पोर्ट है ना, उसके ऊपर ही ग्राउंड इसको दे देता हूँ। किसी भी जगह से आप ग्राउंड इसको लगा सकते हैं। तो दोस्तों अब सबसे अहम जो बात है वो इस किट की ऑडियो की होती है, ठीक है ना। तो ये जो 3 पॉइंट होते हैं, इन तारें होती हैं, इन दोनों जो साइड वाली हैं ना, ये इसकी ऑडियो होती है, ये दरमियान वाली ग्राउंड होती है। तो दोस्तों आपने ऑडियो जो है ना, इसको इस किट को कहाँ से देनी है, वो देनी है जनाब आपने ये जो यूनिवर्सल कार्ड का मेन IC है ना, इसके अंदर वाली साइड है, ठीक है ना। अंदर वाली साइड पहले नंबर पिन और एंड वाली पिन इसी साइड की, यानी एक तरफ की दोनों साइड वाली पिनें हैं ना, वो इसकी ऑडियो होती है, ठीक है। मैं एक तार जनाब एक साइड पे लगा देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद इसकी जो साइड वाली इस पॉइंट की तार जो साइड वाली है, वो इसके IC के एंड वाली पिन पे लगा देता हूँ। बड़ा आसान तरीका, आपने बस गौर से देख दीजिए ना, आप आराम से कनेक्शन कर लोगे, ठीक है ना। जो इसकी ग्राउंड है ना, वो आप इस जगह पे लगा देंगे, किसी भी जगह पे लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ही लगा देते हैं। तो दोस्तों अब इसके किट का कनेक्शन हो गया। ये भी देखो ना, आपको IC वगैरह बदलने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपने बस जस्ट ये किट लेनी है और आराम से इस तरह स्पीकरों के साथ कनेक्शन कर देना है, और ऑडियो यहाँ से दे देनी है, और 5 वोल्ट यहाँ से दे देनी है, ठीक है। तो दोस्तों अब भी मैं आपको चेक करवा के LCD आपको आवाज़ इसका सुनाता हूँ। ये बिल्कुल ज़बरदस्त चीज़ है। इस पर आप इससे बड़े स्पीकर भी लगा सकते हैं, बहुत ज़बरदस्त तरीका है ये। अब इसकी स्क्रीन की फिटिंग करते हैं। तो दोस्तों इस तरह देखें, ये इसकी बेहतरीन आवाज़ आ गई है, ठीक है ना। ये बड़ा ही आसान तरीका है, आप आराम से इसको जो है ना, इसके ज़रिए चला सकते हैं, ठीक है ना। तो दोस्तों इसके साथ ही मुझे दीजिए इजाज़त, और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो आप दोस्तों में ज़रूर शेयर करो। तो दोस्तों इसके साथ मुझे दी इजाज़त। इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट भी जो भी मसला आएगा LCD के हवाले से आपको क्लियर करके देता रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।